चलो ठीक है। पेट्रोल पंप जाना होगा। काफ़ी ठंडे दोस्तों, पूरा हाथ बर्फ़ हो गया मेरा। मैंने ग्लव्स कल निकाला था, ग्लव्स लाना भूल गया आज, कल लेके आना होगा मुझे। 100 का दीजिए। 100 का। हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे और एक नए ब्लॉग में। अभी शाम का 6:30 बज गया है, तो मैं काम से फ्री होकर निकल गया हूँ और अभी घर जा रहा हूँ, तो थोड़ा ब्लॉग भी शूट कर लेता हूँ सोचा था। अभी रास्ता में बहुत ही ट्रैफिक है क्योंकि आज 30 दिसंबर है और कल न्यू ईयर है। कल से तो पूरा आज रास्ता में ट्रैफिक है, सब निकल गया। कल तो और भयंकर ट्रैफिक होने वाला है, बाप रे बहुत ट्रैफिक आज। यहाँ से तो मुश्किल ही लग रहा है, जाने में तो बहुत समय लग जाएगा लग रहा है। इतना स्लो जाते जाते तो 4-5 घंटा लग जाएगा। बस खाली ब्रिज के ऊपर ना हो जाम, ब्रिज कम से कम खाली रहे तो ठीक सही है, लेकिन फिर ब्रिज के नीचे उतरते ही वहाँ से भी जाम तो भयंकर होगा। देखता हूँ कैसा है, चला ही नहीं पाऊँगा यहाँ से तो। पेट्रोल पंप भी जाना होगा, गाड़ी का पेट्रोल भी ख़त्म हो गया है, पेट्रोल भी भरवाना होगा मुझे। आज तो काफ़ी ठंड है। गाड़ी का थोड़ा फ्रंट ब्रेक भी कम है, ब्रेक शू साथ घिस के है, लगवाना होगा। तो मैं जल्दी थोड़ा रैपिडो में फ्री होके काम से, अगर मुझे टाइम मिलेगा तो रैपिडो में राइड वाइड लूँगा 1-2, और आप लोगों को दिखाऊंगा कि अभी रैपिडो का क्या कंडीशन है, किस तरह का क्या इनकम होता है, वो भी मैं आप लोगों को उबर, रैपिडो और ओला में दिखाऊंगा राइड। अगर मैं काम से फ्री होगा तो आप लोगों को दिखाऊंगा उसका वीडियो, आप वो सब भी देखिएगा और आपको अंदाज़ा मिल जाएगा। अगर आप काम करना चाहते हैं पार्ट टाइम तो कर सकते हैं रैपिडो में, काफ़ी अच्छा इनकम उसमें। और अभी मैं ब्रिज के ऊपर जाने वाला हूँ, ब्रिज आ ही गया है। काफ़ी ठंडे दोस्तों, पूरा हाथ बर्फ़ हो गया मेरा। मैंने ग्लव्स कल निकाला था, ग्लव्स लाना भूल गया आज, कल लेके आना होगा मुझे। यहाँ से भी थोड़ा ट्रैफिक लगना स्टार्ट हो गया है। फिर भी कमी है, मैंने जितना सोचा था उतना ट्रैफिक तो नहीं है। यहाँ एक पेट्रोल पंप है, यहाँ से नहीं भरूँगा, कोई और पेट्रोल पंप से भरवा लूँगा। अभी तो है फ़िलहाल, काम चल जाएगा। पेट्रोल तो है, फिर भी भर लेना सही है। और अभी मैं पहुँच गया हूँ, बस पलटन बाज़ार पहुँचने वाला हूँ। यहाँ से तो ट्रैफिक है, सिग्नल पॉइंट है आगे, इस वजह से ट्रैफिक है बहुत। सिग्नल में थोड़ा वेट करना पड़ता है। अभी न्यू ईयर के लिए शायद हो सकता है चेकिंग थोड़ा बढ़ गया, पुलिस का चेकिंग वगैरह थोड़ा बढ़ गया होगा। सिग्नल रेड हो गया है, रेड होने वाला, रेड हो गया, रुकना होगा। कोई नहीं, थोड़ा स्लो जाता हूँ। ग्रीन, चलिए चलते हैं दोस्तों। मैं अभी पहुंच गया हूँ। उफ, वो कितना ख़राब है। नेपाली मंदिर पहुंच गया हूँ अभी। दोस्तों ज़बरदस्त रोड है, एकदम पूरा बढ़िया रोड है, पूरा अच्छा रोड बना दिया अभी। आर्या नगर में 1 नंबर रोड है।
चला के पूरा अच्छा लग रहा है बहुत, और पूरा जाम वाम भी नहीं है, मज़ा का रोड है। तो मैं अभी जा रहा हूँ पेट्रोल पंप पेट्रोल भरवाने के लिए, क्योंकि मेरा गाड़ी जो है रिज़र्व में लग गया है और पेट्रोल मेरा ख़त्म हो गया। तो अभी मैं पेट्रोल पंप जाऊँगा और वहाँ से पेट्रोल भराऊँगा और उसके बाद डायरेक्ट फिर उसके बाद घर चला जाऊँगा, क्योंकि अभी 8 बज गया, काफ़ी लेट हो गया है। पेट्रोल पंप जाके पेट्रोल भरा लेता हूँ पहले। दोस्तों जैसे जैसे रात हो रहा वैसे वैसे टेम्परेचर पूरा डाउन हो रहा है और काफ़ी ठंड बढ़ रहा है। अभी लगभग 12-13 डिग्री है गुवाहाटी में, रात को वही 10 तक चला जाता है। 10 डिग्री में यह हालत हो जाता है, सोचिए कितना ठंड लगता है। माइनस में क्या होता होगा सोचिए। और बाइक चलाने से तो बहुत ही ज़्यादा ठंड लगता है और हवा भी लगते रहता है। दोस्तों मेरा पैर वैर पूरा सुन्न हो गया है, ऐसा लग रहा है कि मेरा पैर में कुछ है ही नहीं, जबकि मैंने सॉक्स और शूज़ दोनों पहना हुआ है। सोचिए दोस्तों यह हाल है, 12-13 डिग्री में यह हाल है। वहाँ जाने से क्या होगा, वहाँ तो कुछ कंबल भी काम नहीं करेगा आपका डस्ट पहनने से। वहाँ तो आग जला के दिन भर रहना होगा माइनस में। बाप रे इतना ख़राब रास्ता है। दोस्तों बस अब पेट्रोल पंप आ ही गया है, पेट्रोल पंप से मैं पेट्रोल भरवा लेता हूँ और फिर उसके बाद डायरेक्ट जाता हूँ घर। काफ़ी लेट हो गया है आज। हंड्रेड का दोस्तों मैंने पेट्रोल भरवा लिया और अभी निकलता हूँ, सीधा घर जाता हूँ। बहुत ही फॉग है आज, रास्ता में कुछ क्लियर विज़न नहीं दिखाई दे रहा। फॉग लाइट भी नहीं है मेरा बाइक में। बाप रे क्या रास्ता है, कुछ अंधेरा में दिखाई नहीं दे रहा ठीक से, फॉग भी है ऊपर से। अपर डीपर मुझे मार मार के जाना पड़ रहा। दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा, अगर अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिए और
कुछ आपका सवाल है तो कमेंट करके आप मुझे पूछ सकते हैं, और कुछ सजेशन है तो वो भी दे सकते हैं। इस वीडियो को मैं यहीं पे एंड करता हूँ। आज के लिए इतना ही। आप सभी से मिलता हूँ अपने नेक्स्ट ब्लॉग में। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर। फलक तक चल साथ मेरे, फलक तक चल साथ चल, फलक